عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. گرامی قدر بھائیو اور لائق احترام ساتھیو، پچھلی مجلس میں ہم نے سورۃ الاعلیٰ کی پہلی دو تین آیات کے حوالے سے چند گزارشات آپ کے سامنے رکھی تھیں، اور اس وجہ سے کہ یہ وہ عظیم سورت ہے جسے میرے آپ کے نبی، میرے آپ کے ہادی، میرے آپ کے مرشد حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعہ کے اجتماع میں نماز کی پہلی رکعت میں سورۃ الاعلیٰ کی تلاوت فرمایا کرتے تھے اور دوسری رکعت میں سورۃ الغاشیہ پڑھا کرتے تھے. اسی طرح جب پورے اہل مدینہ جمع ہوتے تو ان بڑے اجتماعات کے اندر بھی، عید کے دونوں اجتماعات کے اندر، عید الاضحیٰ تھی یا عید الفطر تھی، تب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بڑے مجمع میں جب اپنی ان دو رکعت نماز میں تلاوت کرتے تو ان دو سورتوں کے ساتھ کرتے تھے. اور ان میں جو میسج اللہ نے دیا ہے، جو پیغام اللہ نے دیا ہے، اللہ کے رسول ہر بڑے اجتماع میں لوگوں کو اس پیغام کی یاد دہانی کرواتے تھے. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس سورت کے مفہوم کو سمجھنا، آخر پیارے نبی یہ سمجھتے تھے کہ میرے امتی کو ہر آٹھ دن کے بعد یا ہر بڑے اجتماع میں جب سارے لوگ جمع ہوتے ہیں تو ان کو اس پیغام کی نصیحت کرنا یا دیانی کروانا ضروری ہے کہ اسے سننے کے بعد ان کے دل کی دنیا تبدیل ہو جائے اور ان کے دلوں میں اللہ کی محبت پیدا ہو جائے. مجھے اور آپ کو بھی، اگرچہ ہماری بدنصیبی ہے کہ ہم عربی زبان سے واقفیت نہیں رکھتے اور ہمیں اس کا وہ اثر اور وہ لذت اور وہ چاشنی نصیب نہیں ہوتی اور وہ فائدہ حقیقی طور پر نہیں ملتا جو ایک ترجمہ جاننے والے شخص کو، عربی جاننے والے شخص کو اس سورت کے سننے کے بعد ملتا ہے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو رات کی نماز، عشاء اور مغرب کی نماز کے اندر بھی ان سورتوں کو عام طور پر تلاوت کیا کرتے تھے، اور ان سورتوں میں، آخری پارے کی ان سورتوں میں اللہ تعالیٰ نے ایمان بالآخرت کو، قیامت کے احوال کو زیادہ تر ذکر کیا ہے تاکہ آدمی عبرت حاصل کرے اور قیامت کے دن کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھے. ہم نے پچھلی مجلس میں ذکر کیا تھا سبح اسم ربک الاعلیٰ، اللہ نے اپنے نبی کو تسبیح کرنے کا حکم دیا، اور پھر یہ حکم صرف نبی کریم کے لیے خاص نہیں بلکہ پوری امت بھی اس حکم کی پابند ہے اور اس حکم کی تابع ہے.
سبح اسم ربک الاعلی, اپنے رب کی تسبیح بیان کیجئے, اپنے رب کے نام کی تسبیح کیجئے, اپنے رب کے نام کا ذکر کرتے ہوئے تسبیح کیجئے جو سب سے بلند ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں اپنی عبادت, تسبیح کی عبادت, یعنی اللہ تعالیٰ کو نقائص سے پاک ہونے کا تذکرہ کرنا, عیوب سے مبرہ ہونے کا ذکر کرنا کی عبادت ہے. اور یہ ذکر کا حکم دینے کے ساتھ اللہ نے یہ بھی بتایا کہ وہ کیوں لائق تسبیح ہے اور اس کے عیوب سے پاک ہونے کا تذکرہ کیوں کرنا ضروری ہے, کہ وہ سب سے بلند ہے, وہ تمہارا رب ہے, اس نے تمہیں وجود دیا ہے اور اس نے تمہیں خلق کیا ہے. صرف تمہارا رب نہیں بلکہ وہ سب سے بلند ہے, اس کی صفات میں سے ایک صفت سب سے بلند ہونا ہے, وہ اپنی ذات کے اندر بھی سب سے بلند اور اپنی صفات کے اندر بھی سب سے بلند ہے. وہ اس لیے لائق تسبیح ہے کہ اس نے پیدا کیا ہے, خلق کیا ہے, عدم سے وجود میں لایا ہے, اور وہ اس لیے لائق تسبیح ہے کہ اس نے برابر پیدا کیا ہے, ٹھیک ٹھاک پیدا کیا ہے, اصل تکوین میں پیدا کیا ہے, صحیح سانچے میں ڈالا ہے. وہ اس لیے لائق تسبیح ہے, والذی قدر فہدیٰ, جس نے تمہاری تقدیر لکھی ہے اور جس نے جو کچھ تمہیں چاہیے تھا تمہاری زندگیوں میں, جس چیز کی تمہیں ضرورت تھی مالک الملک نے اس کا فیصلہ کر دیا ہے, بلکہ اسمان اور زمین کی تخلیق سے بھی 50,000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کی تخلیق لکھ دی, ہر ایک کی تقدیر لکھ دی. اس نے کتنا کھانا ہے, کتنا جینا ہے, کہاں مرنا ہے, کیا کمانا ہے, اس کی خوشی, اس کی غمی, اس کی اولاد, اس کا رزق, وہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے اس کے پیدا ہونے سے پہلے بھی لکھ دیا ہے. جب وہ لکھنے والا اکیلا ہے, پیدا کرنے والا اکیلا ہے, خلق کرنے والا اکیلا ہے, برابر کرنے والا اکیلا ہے, ٹھیک ٹھاک پیدا کرنے والا اکیلا ہے اور پالنے والا اکیلا ہے, جب سب کام اس اللہ نے کیے ہیں تو پھر لائق بندگی کی بھی کس کی ذات ہے, اسی ہی کی ذات ہے, وہی تسبیح کے لائق اور وہی پاکیزگی کے لائق اور وہی اس بات کی, وہی اسی کا سزاوار ہے اور وہی اس کے شان شان, اسی کے شان شان ہے کہ اس کی ہر وقت اسے نقائص سے پاک ہونے کا تذکرہ کیا جائے اور اس کی صفات کے کمال کو بیان کیا جائے. والذی قدر فہدیٰ, تو اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کی تقدیر لکھ دی, فہدیٰ, اور اس کو ہدایت بھی دی. اور ہم نے پچھلی مجلس میں ذکر کیا تھا ہدایت کی دو قسمیں ہیں, ایک ہدایت کونی ہے اور ایک ہدایت شرعی ہے. ہدایت کونی ہے وہ انسان اور عوام سب کو اللہ تعالیٰ نے دیے, جب یہ شرعی ہدایت کا تو تب پابند ہے جب اس کو شعور آئے گا, جب اس کو عقل آئے گی, لیکن عقل آنے سے پہلے اس کی ساری رہنمائی, اس کو جس چیز کی ضرورت تھی وہ رہنمائی کس کی توفیق سے ہوتی ہے, وہ اللہ کی توفیق سے ہوتی ہے, وہ ہدایت دینے والا اللہ ہے. انسان ہے یا حیوان ہے, مالک الملک اس کی پوری رہنمائی کرتے ہیں. مرغی کے بچے کی ہم نے مثال دی تھی کہ اس کے پہلے دن کے بچے کو ماں کی طرف بھگا کے لے جانے والا, ماں کے نیچے اس کو چھپنے کی تعلیم دینے والا کون ہے؟ اللہ. اتنی مرغیوں میں سے اس کی ماں کا ایڈریس بتانے والا کون ہے؟ اللہ ہے. بکری کے بچے کو پہلے دن ماں کی طرف لپک کے آنے کی تعلیم دینے والا کون؟ اللہ ہے. یہ ہدایت ہے, یہ کون ہی ہدایت ہے. اور اس پہلے دن کے بچے کو ماں کے پستان سے دودھ نکالنے کی تعلیم دینے والا کون؟ اللہ. ہم نے مثال دی تھی یہ بھی کہ چیونٹی کو, اس چھوٹی سی چیونٹی جس کا دماغ کتنا حجم رکھتا ہے, اس چھوٹی سی چیونٹی کو یہ تعلیم دینے والا کہ میں نے اپنا گھر اونچی جگہ میں بنانا ہے, یہ کون ہے؟ اللہ. اپنے جسم سے زیادہ خوراک اٹھانے کی توفیق دینے والا کون ہے اسے؟ اللہ. اپنے اس دانے کو سوراخ کے اندر محفوظ کرنے کے لیے کاٹ کے رکھنا تاکہ یہ اگر ثابت پڑا رہے گا تو اس کو پانی لگنے سے, بارش کا پانی آنے سے دوبارہ یہ درخت کی صورت میں اگ سکتا ہے. لہذا چونٹی جب بھی اپنا غلہ رکھتی ہے تو اس کو ایک طرف سے کاٹ کے رکھتی ہے, یہ اس کو سکھانے والا کون ہے؟ اللہ. وہ کسی جامعہ اور کسی یونیورسٹی سے پڑھ کے نہیں بیٹھی, کسی مدرسے سے تعلیم لے کے نہیں آئی, یہ سب کچھ کرنے والا اللہ ہے. والذی قدر فہدیٰ, وہ اس لیے لائق تسبیح ہے, وہ اس لیے تمام نقائص سے پاک ہے, وہ اس لیے اس کے تمام نقائص سے پاک ہونے کا تذکرہ کرنا عبادت ہے کہ وہ اکیلا ہے, ہدایت دینے والا بھی اکیلا اور تقدیر لکھنے والا بھی اکیلا ہے. یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے
हर हैवान को अल्लाह ताला ने ये तौफीक दी है और ये रहनुमाई अल्लाह ने दी है, ये हिदायत है। ये कौन ही हिदायत? शरी हिदायत भी जी शोर होने के बाद जी अकल लोगों को ये फर्क करना कि मेरा जो मुजद है, इसने मुझे पैदा किया है, तो मेरा खालिक है, मैं उसके कानून का पाबंद हूं, और उसकी शरीयत की पासदारी करना, उसकी हिदायत को कबूल करना, ये एक आदमी की जिम्मेदारी है कि वो अपने खालिक मालिक और मुजद की आने वाली तलीमात को कबूल करे। और ये फर्क इन पूरी मखलूकात में से अगर कोई जी शऊर मखलूक है और ये गौर व फिक्र की दावत अल्लाह ने अगर किसी मखलूक को दी है और खल करने के बाद पैदा करने के बाद अपनी जात की पहचान करने की तौफीक अल्लाह ने अगर दी है तो वो जिन्नों और इंसानों को दी है। और ये माना है वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मैंने जिन्न और इंसानों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। यानी मेरे एक होने का इस्तिंबात इन मखलूकात पे गौर करके, इन मखलूकात को देख के, सूरज की रोशनी को, चांद की चमक को, सूरज के चलने को, दिन रात की बराबरी को, रात के अंधेरे को, अंधेरे से रोशनी को, रोशनी से अंधेरे को, दिन और रात के 24 घंटों के इस दौरानियों को, सूरज के इस चलन को और सर्दी गर्मी के इस मौसम को ऊपर गौर करके, पहाड़ को, पहाड़ की बुलंदी को, पहाड़ से निकलने वाले खजाने को, पहाड़ों की तह को, समंदर और समंदर की गहराइयों में मुख्तलिफ मखलूकात को देख के, फूलों को और रंगों को, एक फूल से मुख्तलिफ खुशबू को और एक फूल से कई पत्तियों को, एक खजूर से, एक दाने से, एक खजूर के बड़े दरख्त के ऊपर इतने सैकड़ों और हजारों खजूरों के लगने को देख के ढूंढने वाला कौन है? इंसान। इंसान ढूंढने वाला, तलाश करने वाला, उस अल्लाह का एड्रेस, उस अल्लाह के एक होने का इस्तेमाल करने वाला कौन है? ये इंसान है यार। लिहाजा इबादत उसकी होगी। जो शख्स ये सोच लेगा कि ये सब काम अल्लाह ने अकेले किए हैं, मेरे रब अकेले किया है, तो फिर इबादत तस्बीह जिक्र रुकू सजदा तवाफ नमाज रुकू खौफ उम्मीद किसके लिए होगी? सिर्फ अल्लाह के लिए होगी। अल्लज़ी खलक फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फहदा। दूसरी हिदायत, हिदायत शरी है, अल्लाह ने काफिर को भी दी है। इन्ना हदैना हुस्सबीला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा, हमने उसको रास्ता दिखा दिया है, या वो शुक्र करने वाला है या वो कुफर करने वाला है। रास्ता अल्लाह ने बता दिया, नबी भेजे, किताबें उतारी हैं और तमाम इंसानों के लिए उतारी है, जो चाहे उसे कबूल कर ले, हमने रास्ता दिखा दिया है। अल्लाह फरमाते हैं अम्मा समूद हो, अम्मा समूद हो फादना हो, यहां तक समूद का तल्लुक है, तो हमने उनको हिदायत दी है, फस्तहब्बुल अमा अला हुदा, लेकिन उन्होंने अंधेपन को हिदायत पर पसंद किया है, अंधेपन को हिदायत पर तरजीह दी है, अपने कुफर पर हिदायत, अपने कुफर को हिदायत पर, हमारी रहनुमाई को तस्लीम नहीं किया और अपनी जहालत के ऊपर वो कायम रहे हैं, तो उनकी मर्जी है, लेकिन अल्लाह ताला ने रास्ते दिखा दिए हैं। शरी हिदायत को तस्लीम करना, शरी हिदायत को तस्लीम करना, आसमान से उतरी शरीयत को मानना, इस उतरे पैगाम के सामने सर तस्लीम खम करना, कुरानी तालीमात को अपनाना, आने वाले नबियों और रसूलों की तालीमात को अडॉप्ट करना, यही इंसान का मकसद तख्लीक है, और इसीलिए अल्लाह ने बंदे को पैदा किया है। वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा, वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मैंने जिन्न और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। अल्लाह ताला बताते हैं कि जब हमें इस बात का इल्म हो गया कि हमारा खालिक कौन है, जी अल्लाह, हमारी जिंदगी की सारी जरूरतें पूरा करने वाला कौन, अल्लाह, हमें अदम से वजूद में लाने वाला कौन, अल्लाह, जब उसके खालिक होने का इतराफ मैंने कर लिया कि वो मुझे अदम से वजूद में लाने वाला और मेरी जिंदगी की सारी जरूरतों को पूरा करने वाला है, तो फिर मुझे ये बात समझ आ जाएगी और मैं समझ जाऊं कि जब मैं बीमार हो जाऊंगा, जब मुझे बीमारी लगेगी, तो फिर यकीनन मैं उसी रब की तरफ अपनी तंदुरुस्ती के लिए, अपनी सेहत के लिए, अपनी फकीरी को अमीरी में तब्दील करने के लिए उसी रब की तरफ रुजू करूंगा जिसने मुझे पैदा किया है, उसी से इल्तिजा करूंगा और उसी से शिफा मांगूंगा
चूंकि वो मेरा अल्लाह है और उसने मुझे पैदा किया है जिंदगी के तमाम उमूर में, जिंदगी के तमाम कामों में, जिंदगी के तमाम मसायब में, जिंदगी की तमाम मुश्किलों में मुझे अपना हल किससे ढूंढना है, अपने अल्लाह से रुजू करके ढूंढना है। और यही है हमारा दुनिया में आने का मकसद। जब हमें ये इल्म है कि वो हमारा खालिक है, तो फिर हमारा लपकना और हमारा रुजू करना और हमारा झुकना वो किसकी तरह होना चाहिए, किसी खालिक की। जब हमें पता है कि वो हमें हिदायत देता है, हादी वो है, खलका फहादा इसने पैदा किया और हिदायत दी, कदर फहादा इसने तकदीर लिखी और हिदायत दी। जब तकदीर लिखने वाला वो है और हिदायत देने वाला वो है, तो फिर हिदायत किससे मांगनी चाहिए? फिर हम मान लेंगे, फिर अकल का तकाजा यही है कि जो हिदायत देने वाला है, हिदायत की तलब भी हमने उसी से करनी है। और जब उसकी दी हुई हिदायत को मानेंगे, अमल करेंगे, तस्लीम करेंगे, तो फिर यकीनन अल्लाह ताला हमें वो एजाज अता करने वाला है जन्नत की सूरत में और ये कौसर की सूरत में, अपने नबी सल्लम की मुलाकात की सूरत में और अपने दीदार की सूरत में। जो अल्लाह ताला अपने मोमिन बंदों को, ईमानदार लोगों को, हिदायत तस्लीम करने वालों को प्रोटोकॉल के तौर पे देगा और जन्नत की सूरत में अता करने वाला यकीनन वो अल्लाह अता करेगा। इसके बाद अल्लाह ताला अपने नबी से एक वादा करते हैं, सनुक्रियो का फला तंसा। अल्लाह फरमाते हैं अगली आयात में, अल्लज़ी खलक फसव्वा वल्लज़ी कद्दर फहदा वल्लज़ी अखरजल मरआ। चारा निकालने वाला कौन है? अल्लाह है। मेरा और आपका, तमाम मखलूकात की जो खुराक की जरूरतें पूरी करने वाला है वो अल्लाह, जिसने वजूद बख्शा है, जिसने पैदा किया है, जो हमारी तलब है, जो हमारी जरूरतें हैं, जो हमारी हाजतें हैं, वो खाने पीने की हाजत है, वो पहनने की आदत है, वो रहने की आदत है, वो सर छुपाने की आदत है, वो सर ढांपने की आदत है, वो सर्दी और गर्मी से बचने की आदत है, बचपन की अलग आदत है, जवानी की अलग हाजत है, नफसियाती और जिस्मानी अलग हाजत है, ज़हनी अलग हाजत है, माली अलग हाजत है, हाजतें हर दौर की, हर मरले की, हर वक्त की, हर मौसम की मुख्तलिफ है। और उन तमाम हाजतों को पूरा करने वाला भी कौन है? वो इसलिए लायक हम्द है, इसलिए उसने अपनी तस्बीह का हुक्म दिया है अपने नबी को, सब हिस्मा रब्बिकल आला, अपने रब के नाम की तस्बीह कर, उसकी पाकीज़गी बयान करके वो सबसे बुलंद है। अल्लज़ी अखरजल मरआ, जिसने तेरी जरूरतें, तेरा चारा, तेरा खाना, तेरी खुराक जिसने पैदा की है, फजअलहू गुसा अहवा, उसको स्याह कूड़ा बना दिया है। ये लहलाती सब्जियां, ये लहलाते खेत, ये सब्जी, ये सब रंग के दरख्त, ये सब्जा जो मुझे और आपको नजर आता है, हमने कभी गौर नहीं किया। कभी आप निकलें बाहर खेतों में और देखें, तो फिर यकीनन मुझे और आपको अल्लाह का शुक्र गुजार रहना चाहिए कि ये मेरे मालिक ने मेरी खुराक के लिए, मेरे रिस्क के लिए सब कुछ पानी उतार के पैदा किया है और ये मेरे अल्लाह का करम है। उसके बाद अगली आयत में अल्लाह कहते हैं, सनुक्रियो का फला तंसा, हम आपको पढ़ाएंगे और आप भूलेंगे नहीं, इल्ला मा शा अल्लाह, अगर जो अल्लाह चाहेगा, इन्नहु यअलमुल जहरा वमा यख्फा, बेशक जो अल्लाह है वो जहरी बात को भी जानता है, जहरी बात को भी जानता है और छुपी बात को भी जानता है। वो इसलिए लायक है इबादत है और वो इसलिए लायक है तस्बीह है, वो अपने हर ऐब से पाक होने का, तज़किरा करने का और जिक्र करने का अपने बंदों को इसलिए हुक्म देता है कि वो मेरे खुफिया मामलात से भी वाकिफ है और मेरे जहरी मामलात से भी वाकिफ है, वो इल्म रखता है और ये उसी की सिफत है और उसकी सिफत में कोई शरीक नहीं है। मेरे आपके रसूल सल्लम जब हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम वही लेके आते तो जल्दी कुरान की तिलावत किया करते थे, कहीं मुझसे वो आयत का लफ्ज मिस ना हो जाए और रह ना जाए, तो फिर अल्लाह ताला ने अपने नबी को हुक्म दिया सूरत क़यामा में, ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितअजल बिही, आप अपनी ज़बान को हरकत न दीजिए जल्दी करते हुए, इन अलैना जमअहू व कुरआना,
बेशक इस कुरान का जमा करना भी हमारे जिम्मे है और इसका पढ़ना भी हमारे जिम्मे है, इसको दोबारा पढ़ाना और पढ़ना की हमारी जिम्मेदारी है। आप जल्दी ना करें, गौर से सुने कि न आ रहे ना जब होगा कुराना फैजा करा ना हो सकता बे कुराना, जब हम इसको पढ़ेंगे, जब हजरत जिब्रील पढ़े इसको, जब इसको पढ़े तो आप उसके पढ़ने की पैरवी कीजिए, तुम इन आलेना बयाना, फिर इसका बयान भी हमारे दिल में है। याद रखें कि कुरान अल्लाह का कलाम है, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम लेके आए हैं और 23 सालों में लेके आए हैं, इसकी पहली वही इकरा इसने रब्बे कल्लज़ी खलक, और इसकी जो है ना वो अल्लाह ताला ने उसे 23 सालों में अपने हबीब के सीने पे उतारा है, और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इसका बयान भी हमारे जिम्मे है, ये इजमानी तौर पर भी हमने नाजिल किया, और इसकी तफसीर जो हदीस की सूरत में, नबी करीम के फरमुदात की सूरत में, अल्लाह के नबी की सूरत की सूरत में इसका जो बयान है वो भी अल्लाह की तरफ से है, और ये इस बात की दलील है कि कुरान भी अल्लाह की वही है और हदीस भी अल्लाह की वही है, हदीस भी अल्लाह की वही है। कोई शख्स अगर हदीस का इनकार करता है, हदीस को वही तस्लीम नहीं करता और हदीस को वही नहीं मानता, वो गुमराह शख्स है। हदीस कुरान का बयान है और इस बयान की जिम्मेदारी भी अल्लाह ने उठाई है, इसका बयान भी हमारे जिम्मे है। तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लम इसे खामोशी से सुनते, गौर से सुनते और पीछे हजरत जिब्रील के बार बार नहीं पढ़ा करते थे। इल्ला माशा अल्लाह, हम आपको पढ़ाएंगे और आप भूलेंगे नहीं, अल्लाह ने गारंटी दी कि आप भूलेंगे नहीं, हम आपको पढ़ाएंगे, सनुक्रो का फला तंसा, ये अल्लाह का वादा है, हम आपको पढ़ाएंगे और आप भूलेंगे नहीं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी सुनते थे और बार बार नहीं पढ़ते थे। हाँ, उसमें से जो अल्लाह मंसूख कर दे, जिस हुक्म को, जिस आयत को अल्लाह मंसूख कर दे तो अल्लाह की मर्जी है, अल्लाह किसी आयत को मंजूर को चाहते मंसूख हुई भी सही, अल्लाह ताला जिस हुक्म को मंसूख करना चाहे तो उसका इख्तियार है और अल्लाह ताला कर सकता है। अल्लाह फरमाते हम जो आयत हम मंसूख करते हैं इसको बुला देते हैं, हम उससे बेहतर, उसके बराबर, उसकी मिसल जो उससे बेहतर लेके आते हैं, क्यों लेके आते हैं? अलम तअलम अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, क्या आप भी जानते हैं कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है, हमें उसके ऊपर इतराज करने की कोई हक हासिल नहीं है, उसका कलाम है, जो बाकी रखना चाहे जो मनसूख करना चाहे जो हुक्म दे, और उसमें भी हमारी ही उसमें यकीन खैर खाही अल्लाह ने की है, बाद अहकाम अल्लाह तआला ने मामूली दिए, थोड़े दिए, फिर उसमें ऐसे ऐसे सख्ती, शराब की रुबत का हुक्म, मेरे शराब का कहा कि इसका गुना, इसका जो गुना है इसके नफे से ज्यादा खतरनाक है, मैंने कहा कि तुम शराब की हालत में नमाज के करीब ना जाओ, और फिर कहा कि इसका गुना इसके नफे से ज्यादा खतरनाक है, बदतरीन इसका हुक्म दिया, और फिर अल्लाह ने कहा कि ये रिक्स है और शैतानी हमारे, और मुकम्मल तौर से इसे इतराम करने का हुक्म दे दिया। वो है कि इस चीज के लोग दिलदादा थे और उनकी घुटी में पड़ी हुई थी, अल्लाह तआला ने बदतरीन हुक्म दे के उसे जो है ना वो हराम करार दिया है, इसमें भी अल्लाह की हिकमत है। तो अल्लाह हर चीज पर कादर है, और अल्लाह फरमाते हैं अवलम अलम तअलम अन अल्लाह लहु मुल्कु السماوات والارض, क्या आप नहीं जानते कि आसमान और जमीनों की बादशाही किसके पास है? अल्लाह के पास है, अल्लाह आसमान और जमीनों का मालिक है। वमा लकुम मिन दूनिल्लाह मिन वली वला नसीर, और अल्लाह के अलावा तुम्हारा कोई दोस्त और कोई मददगार नहीं है। जब वो आसमान और जमीन का मालिक है तो अपने किसी हुक्म को किसी वक्त मनसूख करना चाहे तो वो अपने कर सकता है, वो उसकी मर्जी है। तो अल्लाह जलाल के नबी कुरान मजीद को याद रखा करते थे, और अल्लाह पर कबीरा साथ अल्लाह फरमाते इन्नहु यअलमुल जहर वमा यख्फा, अल्लाह ताला के इल्म की बात है, उसकी सिफात में से एक सिफत इल्म भी है, वो सबसे वो अलीम, अलीम बिदा की सुदूर है, वो दिलों के राजों को भी जानता है। रात की तारीकी में काले पत्थर पे चलने वाली चींटी को, उसकी रफ्तार को भी जानता है, पत्थर के अंदर कौन सा कीड़ा कहाँ पड़ा है उसका रिस्क देना भी उसके जिम्मे है, कोई चीज भी उससे मख्फी और छुपी हुई नहीं है, उसका इल्म बड़ा वसी है। इंसान जो बोलता है, हमें यह ईमान रखना चाहिए कि मेरी जबान से निकली हुई बात, मेरी जबान से निकला हुआ जुमला, मेरी गुफ्तगू, जो मैं करता हूं, किसी के बारे में करता हूं, मखलूक के बारे में करता हूं, गीबत करता हूं, चुगली करता हूं, याद रहना चाहिए कि मेरा रब्ला उससे
वाकिफ है। यकीनन जब ये इतराक मंजिल को होता है कि मेरा अल्लाह जानता है इन जुमलों को, मेरी इस हरकत को, मेरे इन बोल को, मेरे इन अखबार को और मेरे इन अफ़ाल को, मेरी हरकत और सकनात से वो वाकिफ है, मेरी आहिस्ता बात को भी जानता है और मेरी ऊंची बात को भी जानता है, तो कभी वो शख्स किसी की हिबत नहीं करेगा, किसी के बारे में बुरी बात नहीं कहेगा जब उसे ये इतराक है कि मेरे अल्लाह के इलम में है। बड़ा अलीम है, सुनता है, दूर से भी सुनता है और नजदीक से भी सुनता है और बराबर सुनता है। एक खातून अपना झगड़ा लेके नबी करीम के पास आई थी, हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उजरे में साथ बैठी थी, लेकिन उसकी गुफ्तगू पूरी नहीं सुन रही थी, लेकिन मालिकुल मुल्क उस खातून के सारे हालात से वाकिफ था। قسم الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله, अल्लाह ने सुन लिया उस औरत की बात को जो अपने खामिद के बारे में हबीब आपसे झगड़ा कर रही थी और अल्लाह की तरफ शिकायत कर रही थी। तो वो मालिकुल मुल्क इस कदर सुनने वाला है और सब कुछ उसके इलम में है। आयतुल कुर्सी में आप पढ़ते हैं, यालम मा बैन अयदीहिम वमा खल्फहुम, यालम मा बैन अयदीहिम वमा खल्फहुम, वो उनके अगली बातों को भी जानता है और पिछली बातों को भी जानता है, वो पहले का इलम भी रखता है और बाद का इलम भी रखता है, अजल से अब तक सब कुछ का इलम किसके पास है, अल्लाह के पास है। इस कायनात के अंदर पत्ता भी गिरता है, जरा भी हिलता है, वो अल्लाह ताला से मख्फी और छुपा हुआ नहीं है। जब ये एहसास और इकरार मुझे होगा कि मेरी छुपी बातें, तो मैं किसी के बारे में बदगुमानी नहीं करूंगा, किसी की पीठ पीछे बुराई नहीं करूंगा। जब मुझे ये एहसास होगा कि मेरे अल्लाह के इल्म में ये मेरी खुफिया बातें भी, अलहदगी के अंदर ये सोचना भी, ये बदगुमानी भी, मेरे दिल का ये बुरा ख्याल भी कौन जानता है? अल्लाह जानता है। यअलमुल जहर वमा यख्फा इन्नहु यअलमुल जहर वमा यख्फा, बेशक वो ज़ाहरी बात को भी जानता है और छुपी बात का भी वो इलम रखता है, वो मालिकुल मुल्क इन सब कुछ को जानता है। उसके बाद अल्लाह ताला बल्कि फरमाते हैं अल्लाह सूरह क़ाफ़ में, वलकद खलकनल इंसान व नअलमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सु, हमने इंसान को पैदा किया है और जो उसके नफ्स के ख्यालात हैं और उसके दिल के जो वसवसे हैं वो भी हम जानते हैं। इसलिए मेरे अजीजों, अल्लाह ताला की इस सिफत इल्म का हर वक्त मुझे इदराक और एहसास रहना चाहिए और मुझे ये गौर करना चाहिए और मुझे कभी भी कोई ख्याल, बुरा ख्याल दिल में लाने से पहले ये तसव्वुर यकीनी बना लेना चाहिए कि मेरे रब के इल्म में है और अल्लाह ताला जानता है, अल्लाह जानता है। उसके बाद अल्लाह ताला अपने नबी से एक और वादा करते हैं, वालू यस्सिरु कलिल युसरा, अल्लाह का वादा अपने रसूल से, हम आपके लिए नेकी आसान कर देंगे, नेकी मुयस्सर कर देंगे, नेकी को आसान कर, वनुयस्सिरु कलिल युसरा, हम आपके लिए नेकी करना आसान कर देंगे। यकीनन जब बंदा अल्लाह का हो जाता है फिर अल्लाह ताला बंदे की मदद करता है। जब आदमी अल्लाह की मोहब्बत को दिल में बिठा लेता है और उसके हुक्म को पूरा करता है तो फिर उसका वादा, फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करता हूं, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करते हो तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। इहफ़िज़ुल्लाह यहफ़िज़ का, नबी करीम फरमाते हैं तो अल्लाह की हिफाजत करना तेरी हिफाजत करेगा, अल्लाह फरमाते हैं वनुयस्सिरुका लिल्युस्रा कि हम आपके तमाम मामलात को आसान कर देंगे, तमाम उमूर को मुयस्सर कर देंगे और खास तौर पर अल्लाह की इताअत और अल्लाह की फरमाबरदारी को आसान कर देंगे। इताअत और फरमाबरदारी को भी आसान करने वाला कौन है? वो अल्लाह ही है। इसलिए मेरे आपके नबी ने हजरत मुआज़ बिन जबल को हर नमाज के बाद ये जिक्र सिखाया था, आपने फरमाया था मुआज़ मुझे अल्लाह की कसम है मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ, और हजरत मुआज़ बिन जबल ने कहा कि अल्लाह के रसूल मैं भी आपसे मोहब्बत करता हूँ। तो इन दोनों दोस्तों का आपस में मोहब्बत का अहलो पैमा याद करने के बाद और मोहब्बत का इजहार करने के बाद मेरे आपके नबी ने अपने साथी को एक बात कही थी, और वो क्या बात थी? आपने फरमाया था या मुआज़ फर इन्नी उअल्लिमुका कलिमातिन, मैं चंद कलमे तुम्हें सिखाता हूँ, फला तदअन्न दुबरा कुल सलातिन, हर नमाज के बाद इन कलिमात को हरगिज़ न छोड़ना। वो क्या कलमे हैं? हर नमाज के बाद तुझे कलमा सिखाता हूँ, आप हरगिज़ न छोड़ना। जी हजरत, सुभान अल्लाह।
اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. अल्लाह अपने जिक्र पे, अपने शुक्र पे और अच्छी इबादत पे मुझे मेरी मदद फरमा, मुझे तौफीक दे। तो यकीनन जब अल्लाह से बंदा तौफीक मांगता है और उससे दरख्वास्त करता है, उससे तलब करता है कि मेरे रब मुझे नेकी की, इबादत की, जिक्र की, अच्छे जिक्र की मुझे तौफीक दे, तो अल्लाह ताला यकीनन बंदे को तौफीक देने वाला है। अपने नबी से भी वादा करते हैं तो यकीनन अल्लाह ताला बंदे को तौफीक देता है। अल्लाह के नबी का फरमान है अल्लाहु अकबर कबीरा के अल्लाह ताला ने हर शख्स का, आपने ये बयान फरमाया कि अल्लाह ताला ने जन्नत और जहन्नम में जो किसी का ठिकाना है वो उसको लिख दिया है, तकदीर में लिखा हुआ है जन्नती कौन है और जहन्नमी कौन है। हर बनी आदम का ये उसका जन्नत, और अगर वो जन्नती लोगों में से है तो तब भी उसका ठिकाना जन्नत में लिखा हुआ है, और अगर जहन्नमी लोगों में से है तो तब भी उसका ठिकाना लिखा हुआ है। जब आपने ये बात कही तो सहाबा ने कहा अल्लाह के रसूल तो क्या हम अमल करना छोड़ दें, जो हमारे जन्नत और जहन्नमी, जहन्नमी और जन्नती होने का फैसला हो चुका है तो अमल करना छोड़ दें। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया था ला ए मालूम फकुल्लुन मुयस्सर लिमा खुलक, अमल करो, अमल करना तुम्हारी जिम्मेदारी है, अल्लाह के हुक्म को पूरा करना तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुम इसके पाबंद हो। इस टाइम बिल्ला एक हदीस के बारे, इस टाइम बिल्ला वाला ताजिज, अल्लाह की अल्लाह से मदद मांगिए नेकी करने की, इबादत करने की, खैर पर चलने की, इताअत करने की, वाजिब को पूरा करने की, रिस्क कमाने की, अल्लाह ताला से मदद तलब कीजिए, अल्लाह से मदद मांगिए और आजिज ना आ जाइए, रुक ना जाइए, बैठ ना जाइए, मेहनत करना तुम्हारा काम है और उस मेहनत को सवरावर समरावर बनाना किसका काम है, अल्लाह ताला यकीनन तुम्हारी मेहनत का सिला तुमको देगा। तो आपने फरमाया कुल्लुल मुयस्सर लिमा खुलक, जिसके लिए अल्लाह ने उसे पैदा किया है, जो अल्लाह ने लिखा है अल्लाह उसके लिए मुयस्सर कर देंगे और आसान कर देंगे। तो यकीनन जिसकी किस्मत में अल्लाह ने सआदत लिखी है, खुशबख्ती लिखी है, तो अल्लाह उसके लिए खुशबख्ती को आसान कर देते हैं, और जिसके लिए अल्लाह ताला ने बदबख्ती लिखी है तो अल्लाह उसके लिए बदबख्ती को आसान कर देते हैं। उसके लिए असबाब ऐसे पैदा होते हैं कि वो बदबख्ती की तरफ चला ही जाता है, वो फिर बदबख्ती का रास्ता इख्तियार कर लेता है, वो असबाब ऐसे इख्तियार खुद कर लेता है, वरना अल्लाह ताला ने किसी को मजबूर नहीं किया, अल्लाह ने मजबूर नहीं किया। अल्लाह फरमाते हैं अपनी किताब में फअम्मा मन आता वत्तका وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى فاما من اعطى जिसने दे दिया, वक्त दिया, चांद दी, माल दिया, ओहदा दिया, मनसब दिया, किसके लिए, अल्लाह के लिए, जान अल्लाह के लिए खर्च की, उसकी इबादत में लगा रहा, उसकी बंदगी में लगा रहा, नमाज के लिए उठ के आता रहा, अपनी सारी मसरूफियात को छोड़ के माल अल्लाह के लिए खर्च किया, फअम्मा मन आता, ओहदा आपके पास था, आपने वो ओहदा इस्तेमाल किया अल्लाह की रजा के लिए, जिम्मेदारी आपके पास थी, हुकूमत आपके पास थी, आपने पूरी हुकूमत में अल्लाह का दिन नाफिज कर दिया, लोगों को, लोगों के शरीयत का पाबंद कर दिया, फअम्मा मन आता वत्तका और डर गया अल्लाह ताला से, तकवा इख्तियार किया, ये हमारी जिम्मेदारी है, अल्लाह से डर जाए, उसका तकवा इख्तियार करें, उसका खौफ दिल में पैदा करें, फअम्मा मन आता वत्तका वसद्दका बिलहुस्ना, और अच्छी बात की तस्दीक की, जो अल्लाह ने शरीयत नाजिल की थी, हुक्म नाजिल किया तो उसकी तस्दीक की, जो मेरे रब ने उतारा है वो सच है, मैं उसको सच तस्लीम करता हूं और उसकी तस्दीक करता है, उसको दिल से मानता है, फसलुसरा, हम उसके लिए नेकी को आसान कर देते हैं, हम उसके लिए नेकी मुयस्सर कर देते हैं। तो अल्लाह ताला ये है, जब मैं कुछ देने के लिए तैयार हूंगा, अमल करना मेरी जिम्मेदारी है, मैं हाथ के ऊपर हाथ रख के बैठे जाऊंगा। रिस्क कमाने के हवाले से कोई शख्स यूं नहीं कहता कि अल्लाह ने मेरी तकदीर में जो रिस्क लिख दिया है मैं वही खाऊंगा और घर में बैठा रहूं। जब रिस्क कमाने के लिए हाथ पांव मारता है, असबाब इख्तियार करता है, पाकिस्तान से सऊदीया पहुंच गया है, पासपोर्ट उसने बनवा लिया है, किसी कंपनी में नौकरी उसने इख्तियार कर ली है और फिर ड्यूटी शुरू कर दी है, जब रिस्क के लिए इतनी कोशिश कर रहा है तो फिर जन्नत के लिए भी उसकी कोशिश करना उसकी जिम्मेदारी है। जब कोशिश करने लग जाएगा तो उसके लिए नेकी को आसान करना किसका काम है, यूं अगर आप कहें कि घर में बैठ के मुझे सारी चीजें अल्लाह आसान कर दे, नहीं, अल्लाह ताला का जो सौदा इतना सस्ता नहीं है कि मेरे जैसे गाफिल आदमी को, बेपरवाह आदमी को
और घर बैठे मुझे अता कर दे। हाँ, जब मैं तलब करूंगा, लेने वाला मुंह बनाऊंगा, तो फिर वो अता भी करता है। इसी तरह अगली आयत में अल्लाह कहते हैं, अम्मा मन बखिल वस्तगना वकذب بالحسنى فسنيسره للعسرى। मगर जिसने बुखल किया, माल खर्च नहीं किया, कुजूसी की, माल के ऊपर सब बन के बैठ गया, वस्तगना और बेपरवाह हो गया, उसको कोई परवाह नहीं कि मेरा रब, मेरा खालिक, जिसने मुझे वजूद दिया है, उसने मेरे लिए शरीयत नाजिल की है, उसने मेरे लिए कुरान नाजिल किया है, उसने मेरे लिए आखिर नबी को रसूल बना के भेजा है, उससे वो बेपरवाह हो गया, उसने इनकार कर दिया शरीयत का, दीन का, किताब का, नबी का, रसूल का। वकज़्ज़ब बिल्हुस्ना, और अच्छी बात की तकज़ीब की उसने, फसनयस्सिरहु लिल्युस्रा, फिर हम उसके लिए तंगी को आसान कर देते हैं, फिर गुना की जिंदगी उसके लिए आसान हो जाती है, गुना करना उसके लिए मायूब नहीं रहता। देख लें आप, जो नमाज छोड़ने लग जाता है, फिर उसको नमाज छोड़ने में कोई झुरझुरी महसूस नहीं होती, कोई ऐब महसूस नहीं होती, डिटाई के साथ अपने उस अपने गलत काम का दिफा करता है और आगे से बड़ी गलत बातें कहता है। अगर कोई शख्स उसे ये कह भी दे कि नमाज का वक्त हो चुका है, तो आगे से बड़ी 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 बेपरवाही के साथ तकबर कर देते हैं, तू मेरा ठेकेदार, हम उसके लिए फिर बुराई को आसान कर देते हैं। इसलिए अल्लाह ने अपने नबी से वादा किया है, وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى, हम आपके लिए नेकी को आसान कर देंगे। याद रखें, जो आप करेंगे अल्लाह आपके लिए मुयस्सर करेंगे। कोई शख्स आपको नेकी पर भी मजबूर नहीं कर रहा और बदी पर भी मजबूर नहीं। अगर कोई शख्स आपको बदी पे मजबूर कर रहा है और गन पॉइंट पे आपसे बदी और बुराई करवा रहा है, अल्लाह ताला आपका इसके ऊपर मुआसबा नहीं करेगा, पर वास्ता आपका नहीं करेंगे। अच्छा, क्योंकि कुफर भी करता है और कुफर भी मजबूरन करता है, यकीन अल्लाह उसके ऊपर भी वास्ता नहीं करेंगे। लेकिन अगर कोई जान बूझ के उसने कुफर को इख्तियार किया है, अल्लाह फरमाते हैं, मन कफर बिल्लाह है मिन बाद ईमान ही, इसने ईमान के बाद अल्लाह के साथ कुफर किया है, सिवाय उस शख्स के जो मजबूरन कुफर कर रहा है और उसका दिल मुतमिन है। वलकिन मन शराह बिल कुफर सदरा, इसने कुफर के लिए अपने सीने को खोल दिया है, जान बूझ के कुफर करता है, खुला कुफर करता है, दीदा दरेरी के साथ कुफर करता है, फअलैहि ग़ज़बुन मिन अल्लाह वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, उनके ऊपर अल्लाह का गजब भी है, अल्लाह नाराज भी है और उनके लिए बहुत बड़ा अज़ाब भी है। तो हम ये कहेंगे कि इंसान को चाहिए कि वो अमल करे, नेकी करे, खैर के काम करे, शर से बचे, ये हमारा काम है, और उससे बचने की तौफीक देना जिसका काम है। ये उसे तौफीक मिलती है जो बचने की कोशिश करता है, नेकी की तौफीक उसे मिलती है जो नेकी के लिए आगे बढ़ता है, जो लेने की कोशिश करता है अल्लाह उसको अता कर देते हैं, जो तलब करता है अल्लाह उसको अता कर देते हैं, जो मांगता है अल्लाह उसको दे देते हैं, जो बचता है अल्लाह उसको बचा लेते हैं। लेकिन जो बचने के लिए तैयार भी नहीं, इसका जेन नहीं बचने का, तो अल्लाह उसके लिए गुनाह को मुजयन कर देते हैं, गुनाह उसके लिए आसान कर देते हैं। तो अल्लाह ताला ने रसूल करीम से यह वादा किया था कि अल्लाह ताला उनके मामला को आसान कर देंगे। इसलिए नबी करीम सल्लम जब भी किसी मुश्किल में आए और जब भी किसी तकलीफ और परेशानी में आए, अल्लाह ने निकलने का रास्ता भी, वमन यत्तकिल्लाह यजअल्लहु मखरजा, जो अल्लाह से डर जाता है अल्लाह उसके लिए निकलने के रास्ते बना दे, अल्लाह उसके लिए रिज़्क़ के दरवाजे अल्लाह बचा लेता उसको। नबी करीम इसी डर से मक्के से निकलते ही ना बैठे रहते, लेकिन अल्लाह का हुक्म समझ के निकल पड़े, सबाब इख्तियार किया, घर से निकले, 10 लोग बाहर बैठे हुए थे आपको कतल करने के लिए, किसी को नजर भी नहीं है, तंगियों से निकालने वाला कौन, पीछा करने वाले भी मौजूद थे जो आपका पीछा कर रहे थे, आपके सर की कीमत भी रखी हुई थी, लेकिन उसके तीर से बचाने वाला कौन, अल्लाह। हाँ, निकलना आपका काम है, सबाब इख्तियार आपने करने, मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर निकल पड़े, अल्लाह का हुक्म समझ के हिजरत कर ली और कौम को लेकर निकल आए, अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया, हुजरत कर दी, और फिर समुद्रों से रास्ते बस बनाने वाला कौन है, वो अल्लाह की दात है, फसनयस्सिरहु लिल्युस्रा, हम उसके लिए आसान कर देते हैं, आसान कर देते हैं उसके लिए। तो उसके बाद अल्लाह फरमाते हैं, फज़क्किर इन नफ़अति ज़िक्रा, अगली आयात इंशाल्लाह अगले दर्स में यहाँ से अपनी बात को शुरू करेंगे। इस दुआ के साथ अल्लाह ताला हमें इस सूरत के पैगाम को, जो अल्लाह ताला हमें सबक देना चाहते हैं और सिखाना चाहते हैं, अल्लाह हमें वो समझने की और सीखने की तौफीक नसीब फरमाए, और अल्लाह हमें इस्लाह की तौफीक नसीब फरमाए।
تعالیٰ ہمیں توفیق دے خیر کی اور نیکی کی, لیکن توفیق تب ملے گی جب ہم بھی مانگنے والے بنیں گے. کنارے کے اوپر بیٹھ کے کوئی شخص سال تک بھی بیٹھا رہے تو پانی کبھی بھی اس کے منہ کی طرف اٹھ کے نہیں جائے گا, لیکن جب وہ گلاس اٹھائے گا, برتن اٹھائے گا اور اٹھا کے پانی لینے کی کوشش کرے گا تو اس کو پانی مل بھی جائے گا. الٹی اگر الٹا برتن لے کے ٹوٹی کے نیچے 100 سال بھی بیٹھا رہے گا تو اس کے برتن میں پانی نہیں آئے گا, لیکن جب سیدھا برتن کر کے بیٹھے گا تو اس کا برتن بھر بھی جائے گا. بالکل یہی مثال ہے میرے اور آپ کی. جب ہم ہدایت لینے کے لیے اپنا ذہن بنا لیں گے اور اللہ سے طلب کر لیں گے تو اللہ بڑا مہربان ہے اور اللہ بڑا بڑا ہی کرم والا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے لیے نیکی آسان کر دیتے ہیں اور نیکی میسر کر دیتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھنے کے بعد عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.